नमस्कार दोस्तों, जय भारत। मैं आपका भ्राताश्री अपने YouTube चैनल श्री आदेश में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस संसार में बहुत ही विचित्र घटनाएं होती रहती है। ये ब्रह्मांड इतना बड़ा है कि पता नहीं कहां कहां क्या क्या चीज़ है। मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा, मैं थोड़ी सी बात करके आपको बताता हूं, फिर बाद में बातें बहुत कर लेंगे। एलियन पकड़ा गया है, अभी देखा गया है भारत में। वो एनिमल्स पे, जानवरों पे आक्रमण करता है, उनको काट जाता है, उनको खा जाता है। देखिए, ये एक कुत्ते को भी वो खा चुका है, फिर उसके बाद में गाय भैंस इनको काफ़ी खा चुका है। मैं आपको डायरेक्टली वीडियो दिखा रहा हूँ, आप वीडियो देखें। देखिए भाइयों बहनों, पता नहीं कैसा अजीब सा जानवर है ये, अजीब सा दिख रहा है। लोग हिंदी में बात कर रहे हैं, इसलिए ये प्रूफ होता है कि ये इंडिया में ही देखा। नहीं नहीं कुछ नहीं होता। ये शायद हैगी की शायद पता ही लगे ना। नहीं किसी मौलवी सदो यार, ये काम खराब है। मेरा खून खून वगी जाता है। एम्बुलेंस सदाओ यार तेरे। थोड़ा दूर रहो, तुम पासे रहो ना। एम्बुलेंस सदाओ, मैं कुछ करी जाता। बच्ची पैंदी है लग हो। मैं तेरा मारनी तेरा साख के। हाँ चल राम ना राम ना बैनी के मारा तेरे में। भाई राम ना भैया राम ना संगल ना पाया, संगल ना पिया थोड़ा आ जाए तेरे। संगल ने एक और पाई है मेरे साथ। कौन है तू? खड़ी है, कौन है? चल बे चल बे। दस्ती नहीं कौन है? भैया राम ना भैया राम ना तेरे मैं गलासा मारेंगे भैया। कौन है? गलासा मारेगा तो भैया राम ना। क्लीन कपड़ा जो इंदे चक्की तो कपड़ा ਸਾਡੇ ਕੁੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਰਹਿਦਾ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੇ, ਉਹਦਾ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਇਹ ਜਿਹੇ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗੂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ। दोस्तों, पूरी दुनिया में से आधे लोग बिलीव करते हैं और आधे लोग बिलीव नहीं करते हैं कि एलियन होते भी हैं या नहीं होते हैं। लेकिन फिर भी ये घटनाएं अक्सर देश दुनिया के कोने में कहीं ना कहीं घटित होती रहती है। इसको देख करके या किसी भी ऐसी घटनाओं को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। आज एक अजीब सा प्राणी पकड़ा गया है जिसको लोग एलियन बोल रहे हैं, और मैं भी उसे एलियन ही बोलूँगा क्योंकि वो कुछ ऐसा ही दिख रहा है। ये देखा गया है जैसा कि लोग बता रहे हैं। बाकी मैं आपको पूरा कंफर्म करके अगले वीडियो में ज़रूर बता दूंगा ये कहाँ देखा गया और इसके बाद में क्या हुआ इसके साथ। और दोस्तों, ऐसी घटनाएं होती रहती है इस दुनिया के अंदर। कभी भी आप लोग ऐसे कोई भी प्राणी या कोई भी चीज़ कहीं भी देखो तो उनसे घबराएं नहीं। मैं आपको और भी वीडियो बताता हूँ एलियंस पे। जगह जगह पे पूरी दुनिया के अंदर हर कहीं पे किसी न किसी देश के कोने में कहीं ना कहीं ये बातें बताई गई है कि एलियंस अभी भी एग्जिस्ट करते हैं या एलियंस धरती पे आते हैं और इस ब्रह्मांड में वो कहीं ना कहीं उनका भी ग्रह है जैसे हमारा ग्रह पृथ्वी है। तो दोस्तों, ये देखिए, मैं आपको कुछ वीडियो बताता हूँ, वीडियो देखिए आप।
भाइयों बहनों, आप इस वीडियो को देख करके चिंतित मत हो या परेशान नहीं हो। मैं अगले वीडियो में उसकी पूरी जांच पड़ताल करके आपको ज़रूर बताऊंगा कि क्या सत्य था क्या नहीं। लेकिन अभी तक ये वीडियो बिल्कुल सही है कि एक जानवर, एक अजीब सा प्राणी पकड़ में आया है जो हूबहू एलियन की जैसे लगता है, दूसरे प्राणी की जैसे लगता है। हाइट इसकी 2 फीट से ज़्यादा नहीं है। धन्यवाद।